Jumma Mubarak to all the beautiful people of ARY Digital. You've had the winner for the 6th PSL, that is Multan Sultan. They have had a comprehensive victory over Peshawar Zalmi. And to discuss all about it, we have Haider Azhar, the CEO of the Multan Sultans. And also I have notable journalist Shahid Hashmi Saab. Welcome to all of you guys. Thank you so much for having me, Anees Bhai. Nice to see you and Shahid Bhai. I know I'm sort of interfering in your intro here, lekin I think aapko yaad hoga a couple of years ago when we met for the first time, so I came up to you and I said that I have been a huge admirer of yours, and I read your articles in the beginning as well. So hamari wahan se ek conversation tab bhi hui thi, and of course Shahid bhai to bade bhai hain, so it's good to be here. Thank you. Great to have you here, Haider. And I'm sure you must be very happy. Mujhe pata bhi nahi ki aap raat mein soye ki bhi nahi, because first title is always elusive, very close to your head. Tell me something. How was it when I could see you guys at the boundary rope the moment the last ball was bowled? All of you ran. Kya feeling hoti hai uske baad? Anees bhai, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, मैं अभी तक सोया नहीं. That's actually true. लेकिन it is indescribable. बल्कि ना सिर्फ वो फीलिंग बल्कि अभी भी हमें सही तरह सिंक इन नहीं हुआ, क्योंकि हमारी जो ये रन था, टूर्नामेंट रन था, इट इज नथिंग शॉर्ट ऑफ बीन मिराकुलस. तो हम लोगों को तो लास्ट बॉल तक यकीन नहीं हो रहा था, बल्कि मेरे पीछे कोचिंग स्टाफ के साथ था तो मुझे प्लेयर्स खींच के लाए थे कि भाई खत्म हो रहा है, वी आर नाउ विनिंग दिस, क्योंकि हम लोग लास्ट बॉल तक वेट कर रहे थे. बट द फीलिंग्स वर अनबिलीवेबल. आई विल कम टू द फाइनल, व्हाट हैपेंड इन द फाइनल, बट बिफोर दैट यू नो वी वांट टू कम बैक टू द अबू धाबी लेग. आई रिमेंबर व्हेन यू केम टू अबू धाबी, आई गेस यू हैड ओनली 2 पॉइंट्स आउट ऑफ 4 गेम्स. We had only one game win, Ji. We were second last and we had just one win. So you had to probably win out of the 6 game at least 4 games to get into the knockout? Dehan Ji, we had to win 4 out of the 5 to get into the knockouts. Balki usme bhi we wouldn't have been certain, kyunki net run rate hum logon ki tabhi calculation ho gayi thi ki net run rate was always going to come into play. Lekin humne jo pehle half mein bhi jo matches khele the, जो हमारे लॉसेस थे, दे वर क्लोज लॉसेस. तो हम लोग इतनी उस तरीके से, बिकॉज पीएसएल का अगर आप देख लें, हिस्टोरिकली देख लें, फ्रॉम पीएसएल 1 देख लें, इट्स ऑल अबाउट स्ट्रिंगिंग अ कपल ऑफ रिजल्ट्स टुगेदर. आपके क्योंकि मैं आई हैव बीन ऑन द रिसीविंग एंड ऑफ पीकिंग टू अर्ली एज वेल जी. पहले पीएसएल 3 व्हिच वाज माय फर्स्ट पीएसएल, उसके अंदर मुल्तान ने पहले 6 मैचेस में 4 जीते थे, एक वॉशआउट था. We needed one result out of a possible 8 to go our way, and none went our way. Usme hame 4 straight losses bhi hui thi. So we knew if we can sort of like string together 2-3 good results in our favor immediately, then we would definitely be in the running. So that was the sort of situation we were in. Yeah, I remember that tournament where you guys had started off well, and suddenly the string of losses, and this time you all turned it around. Why getting the string of wins? That's very creditable to whole team, not only to the players but of course the support staff. Let's now come to the finals. You were put into bat. Let me ask you a very honest question. Did you guys wanted to bat first or you also wanted to chase? So I think hamare think tank mein I was the only one who wanted to chase. Baki everyone wanted to bat first. Or our captain was so confident. वो कह रहा था कि जी मुझे अपनी बॉलिंग पे फुल कॉन्फिडेंस है, मुझे अपने आप पे फुल कॉन्फिडेंस है, हम रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेना चाहते हैं. तो जो कैप्टन था, हेड कोच था, हमारे असिस्टेंट कोचेस थे, वो सारे के सारे बहुत ज्यादा कन्विंस थे उस पे कि हम लोग बैट फर्स्ट करके वी कैन विन दिस. तो हम लोगों ने भी टॉस जीत के बैट फर्स्ट ही करना था. और अगर आप हमें अब ये भी अनीस भाई बहुत बड़ी बात है, हम लोग कराची लेग में भी ओनली 1-2 टॉसेस और इधर भी ओनली 1-3 टॉसेस. तो हम लोग टोटल मैचेस में इतने ज्यादा सिग्नल, वी ओनली 1-2 टॉसेस ओवर हियर एज़ वेल. तो हम लोग टोटल टूर्नामेंट में सिर्फ 12 टॉस जीते थे. तो बस वो अल्लाह का करना था कि हम लोगों को
इधर अबू धाबी आके तो स्पेशली टॉस जीते थे या हारते थे वो हमारे हक में बेहतर ही होता था. Fair point, and you've been very honest in admitting that you wanted to chase, whereas the rest of the team, especially the captain, wanted to bat first, and that's what matters. You know, when the captain has the confidence, it makes a big difference. Nonetheless, you got a very decent start. You know, the platform was set by your openers. Both the openers, Rizwan as well as Shaan Masood, gave you all a decent start, where you all were around 60 odd in 8 overs. And then you had the man, I would say, the big fat run rate guy, Shoaib Maqsood. The turnaround of Shoaib Maqsood and Riley Russo turning the screws on the Peshawar Zalmi. Tell us something about Shoaib Maqsood. Shoaib Maqsood ka Anees bhai, ye shayad bhai aapko behtar batayenge ki Shoaib Maqsood ek wo daastan hai Pakistan cricket ki, jahan par hum hamesha yehi samajhte the ki he was supposed to be the next Inzamamul Haq, kyunki Multan se tha. मतलब लेजी एलिगेंस आई हैड ऑल द शॉट्स इन हिज आर्मरी, बट हम हमेशा यही समझते थे कि सुहेब मकसूद ने अपने इस टैलेंट को जस्टिस नहीं की. सुहेब जब PSL 3 में भी, दैट वाज द फर्स्ट टाइम आई ड्राफ्टेड हिम इन, उस वक्त भी उन्होंने हमें दो मैच विनिंग परफॉर्मेंसेस दी थी, लेकिन कंसिस्टेंसी वाज वन थिंग जो सुहेब की गेम से मिसिंग थी. पिछले दो साल से सुहेब मकसूद जो डोमेस्टिक सिस्टम हमारा जो नया रिवैम्प हुआ उसमें सदर्न पंजाब की टीम से अंडर अब्दुल रहमान खेलते रहते हैं, एंड अब्दुल रहमान हैपेंस टू बी वन ऑफ आवर असिस्टेंट कोचेस एज वेल, और उसमें कंप्लीट एक ट्रांसफॉर्मेशन हुई है शोएब मकसूद की. शोएब मकसूद की ओवरऑल फिटनेस हैज ऑल्सो इम्प्रूव, शोएब मकसूद की अप्रोच टूवर्ड्स द गेम हैज ऑल्सो इम्प्रूव, और जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि शोएब मकसूद ने अब बैठकर खुद भी कहना शुरू कर दिया, और हमें परफॉर्मेंसेस से भी नजर आया कि वो हिस्टोरिकली ही वाज बीइंग प्लेड आउट ऑफ पोजीशन. वो एक ऐसा प्लेयर था जिसे अगर आप टॉप थ्री में फिक्स करें, जो हम शुरू की लेग में इसलिए नहीं कर सकते थे बिकॉज वी हैड जेम्स विंस एज वेल, वी हैड क्रिस लिन एज वेल, वी हैड रिजवान, तो वहां पर ये हुआ कि जब उसे टॉप थ्री में मूव किया और उसे फुल लाइसेंस मिल गया कि यार डोंट वरी अबाउट इट, प्ले योर नेचुरल गेम, अगर तुम शुरू में कुछ बॉल्स मिस भी करते हो तो यू हैव द कैपेबिलिटीज टू मोर देन मेक अप फॉर इट, एंड वी सॉ सुहेब मकसूद देन यू नो रियली टर्न अप अ नॉच, एंड द परफॉर्मेंसेस आर फॉर द वर्ल्ड टू सी. और आप एकदम से देखें, कहीं पर पाकिस्तान टीम की सिलेक्शन के लिए पहले कॉन्वर्सेशन भी नहीं आ रही थी, एंड देन एक रात पहले गेट्स कॉल्ड अप टू द पाकिस्तान टीम, अगले दिन बिकम्स मैन ऑफ द मैच, मैन ऑफ द टूर्नामेंट, बैट्समैन ऑफ द टूर्नामेंट, एंड बस एवरीथिंग जस्ट टर्न्ड अराउंड फॉर हिम. फैंटास्टिक. इनफैक्ट आई डिड रीड हिज इंटरव्यू वेयर ही वाज मेंशनिंग अबाउट हिज पोजीशन दैट ही वांटेड टू बैट अहेड इन द अबू धाबी लेग, वेयर बिकॉज इन कराची प्रोबब्ली वाज कमिंग एट 4 एंड 5 एंड ही फेल्ट दैट हिज राइट पोजीशन वाज नंबर 3. सो ग्रेट टू सी हिम स्कोरिंग सच गुड रन्स, एंड नाउ दैट ही इज not only the man of the match of the finals but the player of the match and on the plane to West Indies and England, that must be a great feeling for any player. Shahid bhai, main aapki taraf aata hu. Shahid bhai, kal jab final ke pehle aapse meri baat hui thi to aapne kaha tha ki Multan Sultans jeetega, aap bata sakte hain ki kis confidence se aapne ye kaha tha? Hamare Shahid bhai ki wajah se kaha tha, unhone apne bhai ki wajah se kaha tha. Main Shahid bhai, aap bata dijiye kiski wajah se kaha tha. Of course, एक प्रोफेशनल सेटअप है जिसमें एंडी फ्लावर जैसा माहिर कोच है, हैदर प्लानिंग करता है, हैदर डाटा पे इतना ज्यादा बिलीव करते हैं, उसके ऊपर रिलाई करते हैं, फिर प्लेयरों की प्रॉपर ग्रूमिंग करते हैं, प्लेयर्स को प्रॉपर प्लानिंग देते हैं. आप शोएब मकसूद रिवाइवल जो हुआ है मुल्तान सुल्तान की टीम में आने से, वो मुल्तान सुल्तान को ही क्रेडिट जाता है उसके रिवाइवल का, और उसको जो रिकॉल मिला है वो भी. I used to call him sleeping star, Shoaib Maqsood, because I followed his career, first part of his career. 2015 World Cup, I was hugely disappointed at Christchurch when he got a brilliant chance to become a mega star against the West Indies. Usne 50 to banaya, lekin Pakistan ki team match nahi jeet saki. Now, if he has himself wished that he wants to bat top order numbers, he will definitely deliver. The way he's delivered for Multan Sultan is amazing. Aur yahi ek team management ki aur team ka jo bhi backroom staff hota hai uski ek kamyabi hoti hai to bring the best out of a player, aur wohi Shoaib Maqsood ke sath hua hai. Aur Multan Sultan ki jo kamyabi ki wajah thi, main yahi isi liye keh raha tha ki ek to professional setup hai
and they had variety in their bowling. They had they have a very successful captain, very confident captain in Mohammad Rizwan. Uska belief jo hai वो अनपैरेलल है. उसका जो बिलीफ, आप ट्रेंट बोल्ट को करा दो बॉलिंग उसके सामने, मार्क वुड को करा दो, बहुत से तो प्लेयरों के वो बॉलर्स के वो नाम भी नहीं जानता होगा. एंड दिस सेल्फ बिलीफ इज द बेस्ट थिंग जो उसको बेहतरीन परफॉर्मेंस देने के लिए पुश करती है. उसका बिलीफ कमाल का है. और जिस तरह हैदर ने कहा कि वो ही वॉज वेरी कॉन्फिडेंट कि हम बैटिंग फर्स्ट में भी हम जीतेंगे. और मुल्तान सुल्तान ने अपने साथ जो मैचेस जीते हैं अबू धाबी में, उसमें शायद 5 के करीब बैटिंग फर्स्ट में जीते हैं. तो पिशावर जलमी प्लेड इनटू देयर हैंड्स बाय ऑफरिंग देम टू बैट फर्स्ट. उन्होंने इतना अच्छा स्कोर स्कोर बोर्ड पे सजाया. 206 वाज अ वेरी गुड स्कोर. और वहाब रियाज उसमें काफी ट्रिक्स मिस कर गए. एक तो वन डायमेंशनल अटैक, कोई स्पिनर नहीं था. एंड व्हेन राइली रॉसू केम, उनको चाहिए था कि शोएब मलिक को एक दो ओवर देते. वो एक बड़ी अच्छी पार्टनरशिप अराउंड 98 रन की, और बड़ी ब्रिस्क बड़ी रैपिड फायर पार्टनरशिप हुई जिसने इम्पीटस दिया मुल्तान सुल्तान के टोटल को. 206 वाज अ वेरी गुड टोटल. और फिर पेशावर जलमी से गलती ये हुई कि कामरान अकमल खुद ही स्ट्राइक लेते रहे. पहले ओवर में एक बॉल दी जजाई को, दूसरे ओवर में एक बॉल दी जजाई को, थर्ड ओवर में कोई भी बॉल नहीं दी, फोर्थ ओवर में फिर एक बॉल दी, फिफ्थ ओवर में जाके उसने फ्रस्ट्रेट होकर छक्का मारा और वो आउट हो गया. 5 ओवर्स में कुड ओनली प्ले 3 बॉल्स which is I think criminal as far as I'm concerned. और वो कामरान अकमल की गलती थी, टीम मैनेजमेंट की गलती थी कि जब फर्स्ट 2 ओवर्स में you could play only 2 balls, तो एक भेजते मैसेज कि नहीं यार जजई को स्ट्राइक दो. इसलिए कि he was the man who could have changed the whole complexion of the game. Fair enough, fair point. We all felt that. Let me come to Heather and ask him about it. जजई जो जिस नाम का जो जलजला जिन्होंने कराची और इस्लामाबाद को हिला के रखा था, मुल्तान तक नहीं पहुंच पाया, और उसकी वजह क्या आप कामरान अकमल समझते हो या ब्लेसिंग मुजरवानी समझते हो? हम एक्चुअली जी देखिए, टू बी ऑनेस्ट विद यू, मैं कामरान अकमल को ऑन हिज डे आई कंसीडर हिम टू बी वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस बैट्समैन इन पाकिस्तान. क्योंकि कामरान अकमल ने जिस कंसिस्टेंसी से वो हिट करते हैं, और वही बात है कि उनका हर टूर्नामेंट में एक बड़ी इनिंग्स होती है. हमें यही डर लग रहा था कि शायद वो बड़ी इनिंग्स हमारे खिलाफ ही ना. लेकिन हमारे अनीस भाई, हमारी प्लानिंग इतनी थरो थी ऑन ईच एंड एवरी बैट्समैन कि हम बड़े कॉन्फिडेंट थे. फेयर इनफ, बिकॉज़ इफ यू सी कामरान अकमल वेंट ऑन टू स्कोर 36 बट ही प्लेड 28 बॉल्स एंड ही हैड 5 बाउंड्रीज एंड 1 6. सो द नंबर ऑफ डॉट बॉल्स प्लेड बाय कामरान अकमल ऑब्वियसली पुट अ लिटिल बिट ऑफ प्रेशर ऑन जजाई. एंड व्हेन यू आर नॉट गेटिंग स्ट्राइक यू आर अ बिट एजी एंड यू वांट टू गो एंड प्रूव योरसेल्फ. Even though he managed the 6, blessings came back very strongly, bowled a smart, slower ball and did not give him pace, and rest is history, as you say. Anyway, हम आते हैं उसके बाद, जब शोएब मलिक ने अटैक किया कि दिल की धड़कनें थोड़ी तेज हो गई थी कि the wild fox or the old fox has come back to haunt you guys. Shoaib Malik, oh my God, what a legend of a cricketer, what a legend of a T20 cricketer. क्योंकि आप देखें, जब तक शोएब मलिक खड़े रहते हैं तब तक आपको लगता रहता है कि ये अपनी टीम के लिए अभी भी मैच ले जाएंगे. लेकिन hats off to Sohail Tanveer. Sohail Tanveer, our most senior bowler, was brought back into the attack to take Shoaib Malik's wicket and he delivered instantly. तो वही बात है ना कि when it's going your way, it goes your way. Fair point. He bowled that slow bouncer and it went into the safe hands for the ever young Imran Tahir. Mujhe nahi pata Imran Tahir kya karte hai, but jaise I think he was asked, jitni zyada daud lagati hai wo young hote jate hai. And he broke the backbone of the Peshawar Zalmi innings by picking 3 wickets in an over. I think uske baad it was written that Multan Sultans are the new champions. He is an exceptional team man. और वो बहुत एक इंस्पिरेशनल फिगर है. हम तो उन्हें प्यार से भाईजानी कहते हैं सारे, और वो सारे लड़कों को इकट्ठे साथ लेकर चलते हैं. जो आपने फिटनेस की बात की, इमरान ताहिर भी मुल्तान सुल्तान के साथ, दिस वाज हिज थर्ड ईयर, और मैंने ये चीज नोट की है ओवर द लास्ट कपल ऑफ इयर्स कि इमरान ताहिर टू प्रोलॉन्ग हिज करियर हैज बिकम वेरी वेरी डाइट कॉन्शियस. शाहिद भाई, मैं चाहता हूं कि आप हैदर से पूछे कि नंबर वाला गेम क्या है. मेरे तो ऊपर से जा रहा था, आप ही पूछे हैदर से. यार, I'm sure you'll spill the beans. Heather, what we have seen and observed, ke Multan Sultan relies more on data.
यू इनवाइटेड डेविड लीमन वन सीजन एज वेल, तो डेटा पे कितना बिलीव है? और अभी एक बड़ा अच्छा आर्टिकल क्रिक इन्फो पे भी था कि प्लेयर्स कितना डेटा पे रिलाई करते हैं, और उन्होंने बड़ी अच्छी एग्जांपल्स के साथ उसमें डेविड लीमन के भी काफी इनपुट था। तो ये डेटा तो जाहिर है ह्यूमन बीइंग्स ही बनाते हैं, और ये प्लेयर ही उस डेटा को करेक्ट भी साबित करते हैं और रॉन्ग भी साबित करते हैं। तो T20 क्रिकेट में और इंटरनेशनल क्रिकेट में कितना इम्पोर्टेंस है इस डेटा का, और मुल्तान सुल्तान के लिए कितना इम्पोर्टेंट है? नेथन लीमन ने हमारे ड्रेसिंग रूम में इम्प्लीमेंट करने के बाद ही इंग्लैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका की सीरीज में इंटरनेशनल क्रिकेट में भी इसे यूज किया था। अगर इसके अंदर मैं विदाउट गिविंग अवे टू मच अगर मैं इस पर बात कर सकूं, तो वो ये है कि सिर्फ इसमें सिचुएशन ये है कि सिटिंग आउटसाइड वी हैव एक्सेस टू सर्टेन इंफॉर्मेशन जो अंदर कप्तान को नहीं मिल रही होती, या कप्तान के पास कई दफा इंफॉर्मेशन होती है जो हमारे तक उस तरीके से नहीं होती, तो हम उसमें उसे कुछ सजेशंस वगैरह दे सकते हैं। परफेक्ट, लेकिन डोंट यू थिंक दैट एट टाइम्स डेटा अफेक्ट्स द नेचुरल फ्लेयर, नेचुरल परफॉर्मेंस ऑफ अ प्लेयर? लाइक उसके एग्जांपल में ये दूंगा कि इमाद वसीम शुड नॉट बोल टू लेफ्ट हैंडर्स। अगर किसी टीम में टॉप फोर ही लेफ्ट हैंडर्स हैं, तो इमाद वसीम शुड नॉट बोल एट ऑल। इसी तरह बहुत से वो कहते हैं कि जी लेग ब्रेक बॉलर जो है वो नहीं कराएगा लेफ्ट हैंडर्स को, तो ये डेटा इज इट इफेक्टिंग द फ्लेयर ऑफ द प्लेयर्स? अच्छा, अब इसके अंदर भी शायद भाई आपका, दिस इज वेरी गुड क्वेश्चन, दिस इज अ वंडरफुल क्वेश्चन। लेकिन ये जो आप बात कर रहे हैं ना, इसके अंदर कई दफा ये होता है कि आप मैचअप्स बना रहे हो, सो हम सारे मैचअप्स बनाते हैं, डेटा से आप करते क्या हैं, आप मैचअप्स बनाते हैं, अपने रिसोर्सेस को देखते हैं और उसके मुताबिक चलते हैं। अब जरूरी नहीं है कि इमाद वसीम के आगे कोई सर्टन लेफ्ट हैंडर अच्छा परफॉर्म करे, सिर्फ इसलिए क्योंकि कई दफा ये होता है कि हमारी कुछ माइंडसेट भी बने हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल, हम लोग ये करते हैं कि लेफ्ट हैंडर देखते हैं दो, तो हम समझते हैं कि ओके ऑफ स्पिनर को लगा दें तो ही'ल बी स्पिनिंग द बॉल अवे फ्रॉम हिम, तो वो ट्रबल करेगा बैट्समैन को। कुछ लेफ्ट हैंडर्स ऐसे हैं जिनके नंबर्स अगेंस्ट ऑफ स्पिन आर वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग, तो उनके अगर आगे सिर्फ इस कन्वेंशनल विजडम की वजह से लगा देंगे तो वो तो आप उस वक्त रन्स लीक करेंगे। सिमिलरली, जरूरी नहीं है कि हर लेफ्ट हैंडर के खिलाफ इमाद वसीम के नंबर्स डिफरेंट हो। इमाद वसीम के ओवरऑल नंबर्स इतने स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं कि वो उन्हें मैनेज कर सके। हाउएवर, कुछ लेफ्ट हैंडर्स ऐसे भी होंगे हु मे हैव टेकन ऑन इमाद वसीम, तो इस टाइप की चीज होती है। तो यू हैव टू स्टडी ईच एंड एवरी बैट्समैन व्हेन यू आर कमिंग अप विद मैचअप्स। Fair point. Absolutely well said. And I believe this might be probably you all have set a platform for other teams. As you said, an international team has already started and other teams might do this. And probably the captain can get some insights from it. Heather, main aapke paas aur ek sawal lekar aata hu. You know, winning the first title is always special and very close to the owner's heart, to the coach's heart, to the players, to the CEO. But now, making sure that you come as defending champions, how do you take it forward? I know it's too early for me to ask you, but I believe the preparation starts the next day onwards if a good team wants to make sure that they defend the title. You're absolutely right, Anish bhai. Abhi aap final ki baat kare, maine final se pehle hi coaches ke sath meeting karke अपने अगले प्लान्स डिस्कस करने शुरू कर दिए थे। आप जब तक अपना पहला टाइटल नहीं जीतते, ये बात लगता है कि अगर आप हमारा लास्ट ईयर का सीजन देखें, इस दफा इस्लामाबाद का वाज अ रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीजन, लास्ट ईयर हमारा वाज अ रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीजन। वो तो फिर ब्रेक के बाद पहले क्वालिफायर में और फिर एलिमिनेटर में हम हार गए, टू वेरी वेरी क्लोज गेम्स, एक सुपर ओवर में और सारा कुछ। लेकिन हमें वी हैड डेवलप्ड द हैबिट ऑफ विनिंग एंड नाउ दैट कल्चर हैज कम इन। हैदर भाई, इट वाज ग्रेट ग्रेट टॉकिंग टू यू एंड वंस अगेन कांग्रेचुलेशंस फ्रॉम ऑल ऑफ अस। आई एम श्योर यू नो यू विल प्रोबब्ली हैव दिस मेमोरी, एज यू सेड इट्स स्टिल येट टू सिंक इन, बट ये मेमोरीज जब आप पाकिस्तान के आएंगे तो आपके साथ रहेगी। थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल परफेक्ट हो गया, हैदर इज चैंपियन और इंशाल्लाह ही विल लीड मुल्तान सुल्तान्स एडमिरेबली एज वेल इन द नेक्स्ट ईयर। ऑलवेज अ प्लेजर टू स्पीक टू यू।
एंड रियली ऑनर्ड टू बी हियर एंड थैंक यू फॉर एवरीथिंग. Fatima Saleem for predicting that Multan Sultans are going to be the PSL champions. Yes, you were right. You will be getting in very exciting goodies from ARY. I hope you, my dear friends, brothers and sisters, you have loved our show, which we have put it across. We'll try and get better when we come next time around, but we need your support. We need your love. Thank you so much to all of you.